आपका स्वागत है मेरे चैनल में मिस्टर एमडी है। मैं आपको इसमें आज बताऊंगा कि आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं एक एलईडी टीवी या टेलीविज़न को एक स्पीकर के अंदर, यानी कि एक एम्पलीफायर के अंदर। मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। उसके अंदर बढ़िया क्वालिटी भी आती है एकदम ऑडियो की। मैं आज आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से इसको चला के और बिल्कुल अच्छी तरह टेस्ट भी करके बताऊँगा। चलिए अब शुरू करते हैं। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. सबसे पहले लेनी है आपको ऑक्स केबल। ये देख सकते हैं ऑक्स केबल है, ये फ़ोन के अंदर कनेक्ट होगी। मैं आपको बताता हूँ, ये देख सकते हैं ये लेफ़्ट वाला है, ये राइट वाला है, ये ग्राउंड वाला है। अगर आपके पास दूसरी वाली ऑक्स केबल है तो उसके अंदर ये तीनों ही रहेंगे फिक्स, और लास्ट वाला ग्राउंड माइक वाला वायर होता है। और आप अब सिंपली मैं आपको इसको टेस्ट करके बताता हूँ। देख सकते हैं अब एक साइड की ऑक्स केबल ले लेंगे हम। अब सिंपली आप देख सकते हैं, अब आपको एक साइड यानी कि लेफ़्ट या राइट या ग्राउंड, तीनों में से कोई से भी आप ये टेस्टर की एक साइड कनेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं ग्राउंड वाले मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, और पीछे तीनों वायर हैं तो तीनों पे एक बार टच करेंगे दूसरी साइड। जो भी साइड सही होगी उस पर एलईडी ग्लो, ये देख सकते हैं ग्रीन वाला ग्राउंड वाला ये लाइट जल रही, बाकी और किसी पे भी नहीं चलेगा। अब जैसे मैं राइट वाला करूँगा तो यहाँ पे लाइट ग्लो, ये देख सकते हैं मेरे को राइट वाला मिल गया, बाकी और किसी पे भी ग्लो नहीं करेगी। देख वैसे हम लेफ्ट वाला ढूंढ लूँगा, ये देख सकते हैं क्योंकि राइट वाला ही बचा था इसलिए, बाकी और किसी पे भी ग्लो नहीं करेगा। देख सकते हैं खाली ये लेफ्ट वाले पे ग्लो करेगा। देख सकते हैं अब आपको लेनी है, मैं आपको बताता हूँ। इसलिए आपको लेनी है ऑडियो केबल है जो टीवी के अंदर और सेटअप बॉक्स के अंदर कनेक्ट होती है। देख सकते हैं ये वही ऑडियो केबल है, मैंने दोनों ले लिए। देख सकते हैं दोनों के पीछे साइड है, इसलिए आप देख सकते हैं दोनों के बैक साइड में ये है नेगेटिव वाला, ये पॉजिटिव वाला। वैसे इसके अंदर ये नेगेटिव वाला, ये पॉजिटिव वाला। अब हमें करना क्या है, अब हमने ये ऑक्स केबल ली थी ना, अब इसके अंदर बता देता हूँ। ये ग्राउंड वाला वायर था, ये राइट वाला था, ये लेफ्ट वाला वायर था, ये रेड वाला। अब हमें करना क्या है, ये ग्राउंड वाला है ना, तो ये नेगेटिव वाले वायर से हम कनेक्ट कर देंगे दोनों के ऑडियो केबल वायर से। तो मैंने एक से कनेक्ट कर दिया नेगेटिव वाला, अब दूसरे वाले से भी मैं कनेक्ट कर दूंगा। आप देख सकते हैं मैंने ग्राउंड वाला वायर कनेक्ट कर दिया दोनों नेगेटिव वाले वायर से। और हमें लेना है रेड वाला वायर, यानी कि लेफ्ट वाला, आपको कनेक्ट कर देना है पॉजिटिव वाले एक साइड ऑडियो केबल वाले से। राइट वाला इससे दूसरे वाली ऑडियो केबल के पॉजिटिव वाले से। मतलब इसको टेप से अच्छी तरह आप देख सकते हैं अच्छी तरह कनेक्ट नहीं हुए, इसलिए मैं अब क्या करूँगा, इसके बाद सोल्डरिंग कर दूंगा यहाँ से। अब तीनों पे सोल्डरिंग कर दूंगा। फिर देख सकते हैं ये लेफ्ट वाला है, ये राइट वाला है, और ये ग्राउंड वाला है। देख सकते हैं दोनों ये ऑडियो केबल थी, ये दोनों के नेगेटिव वाला वायर ग्राउंड से और लेफ्ट वाला पॉजिटिव वाले से, और एक साइड का राइट वाला वो वाला पॉजिटिव वाले से। अब इसको अच्छी तरह टेप से रैप कर दें। सोल्डरिंग करने का कारण ये था कि इससे क्लैरिटी अच्छी आएगी, क्योंकि ऑडियो केबल है ना इसलिए। देख सकते हैं टेप से अच्छी तरह रैप कर दिया। देख सकते हैं दोनों ऑडियो केबल और ये ऑक्स केबल। मैं आपको इसको टेस्ट करके बताता हूँ। अब आप सिंपली देख सकते हैं एलईडी टीवी के पीछे की साइड है, और आपको लेनी है दो ऑडियो केबल। देख सकते हैं अभी अपन ने बनाई थी वो, और ये वाइट वाला और ये रेड वाला, दोनों को हम ये ऑडियो केबल कनेक्ट कर देंगे। अब मैं आपको इसको टेस्ट करके बताता हूँ। ये देख सकते हैं एंड्रॉयड टीवी है, तो अब जाना पड़ेगा एवी पे जाएंगे हम। देख सकते हैं एवी पे आ गया। अभी कुछ भी कनेक्ट नहीं है इससे, खाली दोनों ऑडियो केबल कनेक्ट है। मैं आपको इसको गाना टेस्ट करके दूंगा। देख सकते हैं बाहर बज रहे हैं, हमें इसको अंदर कनेक्ट करके दूंगा। तो अभी क्या है, ये कनेक्ट नहीं होता क्योंकि इसके अंदर वीडियो कनेक्ट होना जरूरी है। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, सेटअप बॉक्स का खाली है ना ये वीडियो वाला केबल, वो कनेक्ट कर दूंगा, फिर इसके अंदर आवाज़ आएगी। मैं आपको इसको टेस्ट करके बताता हूँ। अब देख सकते हैं ये वीडियो वाला केबल है, अब मैं वहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा इसको, ये सेटअप बॉक्स का वीडियो वाला केबल। अब बस अब मैं आपको दूँ, अब सिंपली आपको जाना पड़ेगा एवी पे जाना पड़ेगा। देख सकते हैं अभी क्या है, सेटअप बॉक्स का जो केबल होती है जो बाहर से आती है, जो छतरी में से केबल आती है, वो मैंने अभी हटा रखी है, इसलिए लिखा हुआ आ रहा है कि कनेक्ट नहीं है और डिस गई हुई है ऐसा। तो अब क्या करूँगा, अब ऑक्स केबल को मैं फ़ोन से कनेक्ट करके बताऊँगा। देख सकते हैं आप
आपको इसकी आवाज़ आ रही होगी। मैं इसको कनेक्ट करके बताऊँ। देख सकते हैं आप, कनेक्ट हो गया है। देख सकते हैं आवाज़ कम ज़्यादा भी हो सकती है। देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं आप, ये रियल है एकदम। पास MI का LED टीवी है, वो भी एंड्रॉयड वाला, या फिर कोई सा भी LED टीवी है जो एंड्रॉयड है, तो उसके अंदर क्या होता है कि जैसे आप AV सेक्शन में जाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है कि वो डिटेक्ट नहीं कर पाता है कि उसके अंदर वीडियो केबल, तो ऑडियो केबल जैसे वो सपोर्ट नहीं कर पाता है। तो आपने देखा वो वीडियो के अंदर कि जैसे हमने ऑडियो केबल लगाई तो सपोर्ट नहीं कर, जैसे हमने वीडियो केबल लगाई सेटअप बॉक्स से कनेक्ट करके तो फिर वो वैसे ही चल गया था और एकदम बढ़िया क्लियर और लाउड आवाज़ आई थी। आपने सुनी होगी और आपने देखी भी होगी। अगर आप क्या इसके अलावा और भी कोई टीवी हो या टेलीविज़न हो या फिर LED टीवी हो जो एंड्रॉयड ना हो, तो आप उसके अंदर डायरेक्ट ऑडियो केबल भी सपोर्ट करेगी और उसके अंदर भी ऐसी आवाज़ आएगी, बिल्कुल बढ़िया और क्लियर और लाउड आवाज़ आएगी। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।